हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप अच्छे होंगे और अच्छे से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। मैं मोनिका रावत आपका स्वागत करती हूँ आईसीटी वर्चुअल क्लासरूम देहरादून। बच्चों, आज हम क्लास 11 का जो आपका सब्जेक्ट है फिजिक्स, उसकी ओलाप की क्लास को कंटिन्यू करेंगे। तो बच्चों, पिछले लेक्चर में हमने सिंपल पेंडुलम की थ्योरी और प्रोसीजर को पढ़ा था। आज हम सबसे पहले एनिमेशन और जो आपकी वीडियोस हैं, ठीक है, उनको हम देखेंगे। उसमें हम देखेंगे कि आप इसे किस तरीके से परफॉर्म करेंगे, फिर हम सिमुलेटर के माध्यम से इस एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म। तो सबसे पहले हम एनिमेशन वीडियो देख लेते हैं, ठीक है। Simple pendulum. The motion is beautiful to witness and wonderful to understand. Materials required: a small bob, cotton thread, meter scale, wooden blocks, vernier calipers, stand with a clamp, stopwatch. Let's measure the diameter of the bob. There are two methods to find the diameter. Place the bob between two wooden blocks. Use the scale and measure its diameter. Alternatively, we can use vernier calipers to measure the diameter of the bob. तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो आप बॉल लेंगे उसको उसका आपको डायमीटर निकालना है, ठीक है। तो आप जो है इसको या तो स्केल के माध्यम से कर सकते हैं या फिर आप वर्नियर कैलिपर के माध्यम से। वर्नियर कैलिपर के माध्यम से जो आपका यहाँ पे डायमेंशन आएंगे यानी डायमीटर आएगा, बेसिकली वो काफी जो है सही आएगा, एक्यूरेट आएगा, इसलिए हम वर्नियर कैलिपर का यूज करना ज्यादा प्रेफर करेंगे, ठीक है। सबसे पहले आप इसका डायमीटर निकालेंगे, ठीक है। Consider a rigid support and hang an ideal string. Ideal string means no mass, no weight, no inertia, no tension, perfectly inelastic. Measure the length of the string, starting from the top to the middle of the bob. Displace the small bob from equilibrium and let it oscillate. It oscillates a simple pendulum. Let's study the motion of the simple pendulum. Switch on the stopwatch and measure the time taken for 20 oscillations. Now, find out the time period of oscillation. T is equal to time for 20 oscillations by 20. Time period of oscillation depends on the length of the string L and acceleration due to gravity G. T is equal to 2 pi into square root of L by G. The acceleration due to gravity can be calculated from the equation G is equal to 4 pi square into L by T square. Acceleration due to gravity changes from place to place. Acceleration due to gravity on moon is 1/6 of that in earth. Next हम वीडियो के माध्यम से देख लेते हैं इस एक्सपेरिमेंट को आप किस तरीके से परफॉर्म करेंगे। Simple pendulum. A simple pendulum consists of a metallic bob suspended by a light, inextensible string passing through the split halves of a cork. Its principle is used in pendulum clocks and in scientific instruments such as accelerometers, seismometers, and gravimeters to measure the acceleration of gravity in geophysical surveys and even as a standard of length.
Galileo discovered that the regular motion of pendulums can be used for timekeeping. Here, we can use this simple pendulum to find the acceleration due to gravity at a place by plotting LT square graph. Principle. The acceleration due to gravity at a place is given by g is equal to 4 pi square into L by t square, where L is the length of the pendulum and t is the time period of the pendulum. Materials required: a clamp with stand, split cork, a bob, cotton thread, vernier calipers, stopwatch, meter scale. Procedure. Measure the diameter of a simple pendulum bob using vernier calipers. The bob is tied to one end of the string and the other end is passed through the two halves of the cork firmly fixed in a clamp stand. The length of the pendulum is adjusted to be 50 centimeters. Allow the pendulum to oscillate. A stopwatch is started when the pendulum crosses the equilibrium position. The stopwatch is stopped when the pendulum has completed 20 oscillations and the time t is noted. The period of oscillation t is equal to t by 20 is calculated. The experiment is repeated for different lengths like 60 centimeters, 70 centimeters and 80 centimeters. The value of L by T square is calculated in each case and it is found to be a constant. Now, calculate the acceleration due to gravity using the relation G is equal to 4 pi square into L by T square. A graph is plotted with L along x-axis and T square along y-axis. It will be a straight line. From the graph, calculate L by T square as L by T square is equal to AB by OB. G is also calculated using the value L by T square. Applications. Usually simple pendulums are used to regulate pendulum clocks. It can also be used as a gravimeter to measure local gravity. Pendulums were used in early seismometers to measure earth tremors. अब हम चलते हैं सिमुलेटर की ओर और सिमुलेटर के माध्यम से हम इस एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म करेंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका जो इंटरफेस है कुछ इस तरीके का है। यहाँ पर आपको लेफ्ट साइड में आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा सॉल्यूशन कंट्रोल, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास सेलेक्ट एनवायरमेंट है जहाँ पे आप एनवायरमेंट सेलेक्ट कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे अलग अलग एनवायरमेंट दिए गए हैं, अर्थ, मून, यूनिवर्स सॉरी यूरेनस, सैटर्न, जुपिटर। तो ये सारे आपके एनवायरमेंट दिए गए। नेक्स्ट है सेलेक्ट द शेप, यानी इसका आकार। पहला है स्फीयर, ठीक है, दूसरा है क्लॉक पेंडुलम, तीसरा है स्क्वायर और रेक्टेंगल। नेक्स्ट सेलेक्ट मटेरियल, यानी पदार्थ को आपको सेलेक्ट करना है। तो है स्टील, कॉपर, एल्यूमिनियम, आयरन, ब्रास और लेड। फिर है सेलेक्ट वायर, वायर सेलेक्ट करना है, ट्वाइन थ्रेड, स्टील स्ट्रिंग, ट्विस्टेड कॉपर वायर, ठीक है। नेक्स्ट है पेंडुलम लेंथ, तो यहाँ पे आप पेंडुलम की टोटल लेंथ की बात कर रहे हैं कि पेंडुलम की आप लेंथ कितना लेंगे, यानी एल की वैल्यू यहाँ पे की बात की जा रही है, ठीक है। डायमीटर, यहाँ पे डायमीटर आप कितना लेंगे उसकी बात की जा रही है। शो प्रोटेक्टर पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपका प्रोटेक्टर आ जाएगा, यानी डी जिसे आप बोलते हैं, ठीक है, जिसके माध्यम से आप क्या करते हैं, मेजर करते हैं। देन यहाँ पे आपका आंसर, प्ले और पॉज का बटन है, देन रीसेट, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपके पास एक पेंडुलम है जो कि आपके वायर से लगाया गया है। आप वायर जिस तरीके की सेलेक्ट करेंगी वैसे वायर आपकी आ जाएगी, ठीक है। आप देख सकते हैं चेंजेस आ रहे हैं। नेक्स्ट अगर हम मटेरियल की बात करें तो मटेरियल में भी चेंजेस आ रहे हैं। देखिए सेलेक्ट किया कॉपर तो कॉपर आ गया, एल्यूमिनियम आ गया, आयरन यहाँ पे आ गया है, ब्रास आ गया है, लेड आ गया, ठीक है। यहाँ पे स्फीयर है तो यहाँ पे आपका क्लॉक पेंडुलम लेंगे तो कैसा आएगा आपका देख सकते हैं आप। स्क्वायर लेंगे, रेक्टेंगुलर लेंगे
और यहाँ पर एनवायरनमेंट की बात करें तो एनवायरनमेंट ही आपको ऐसे मून कर दिया हमने, यूरेनस कर दिया, तो उसके अनुसार आपको यहाँ पे आपके पास स्टॉप वॉच है, इसको आप स्टार्ट स्टॉप करेंगे तो यहाँ पे आपको क्या जाएगा, यहाँ पे आपको टाइम आ जाएगा। ठीक है, अब हम जो है इस एक्सपेरिमेंट को स्टार्ट करने जा रहे हैं। सबसे पहले हम जो है एनवायरनमेंट को सिलेक्ट करेंगे। ठीक है, हमने यहाँ पे अर्थ सेलेक्ट किया है, पृथ्वी। अब हम शेप सेलेक्ट करेंगे तो हम स्फेरिकल शेप ले लेते हैं। मटेरियल की बात करें सबसे पहले स्टील ले लेते हैं, स्टील भी कैलकुलेट करेंगे, फिर एक करके अलग अलग मटीरियल के लिए हम कैलकुलेट करेंगे। थ्रेड हम ले लेते हैं ट्विन थ्रेड। पेंडुलम की लेंथ ले लेते हैं 1 मीटर। डायमीटर हम ले लेते हैं, आप कितना भी ले सकते हैं, छोटा भी ले सकते हैं, बड़ा भी ले, हम यहाँ पे ले लेते हैं। तो प्रोटेक्टर पे जाएंगे, आपको प्रोटेक्टर पीछे दिखेगा, यहाँ पे हमें 45 डिग्री पे इसे डिस्प्लेस करना है। तो ये आपको जगह 10, 20, 30, 40 और ये 50। ठीक है, तो 50 और इसके बीच में, यानी यहाँ पे आप इसे, मूव करेगा, एक दो सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह 15, 18। तो यहाँ पे आपके पास टाइम आ गया है 39.431, इसे आप नोट कर लें। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो आपको यहाँ पे हमारा टाइम जो आया है इसे हम नोट कर लेते हैं। टाइम कितना है, 39.431 माइक्रोसेकंड। ठीक है, 0.431। यहाँ पे अगर हम एल की बात करें, एल कितना है, 1 मीटर और डायमीटर है 15 मिलीमीटर। आर हो जाएगा 15/2, ठीक है, तो 7.5 mm आ गया। ठीक है, ऐसे आ गया। अब यहाँ पे हमारे पास, हमने एनवायरनमेंट आपका अर्थ है, ठीक है, शेप स्फीयर है, और ये भी लिख लीजिए एनवायरनमेंट क्या है, शेप जो है वो आपका है स्फीयर। मटेरियल जो है वो बॉब का स्टील है और वायर ट्वाइन थ्रेड। ठीक है, और आपका ट्वाइन थ्रेड। ठीक है, ये आपका T है आपके पास, L है आपके पास, और यहाँ पे आपका R का मान आ गया, R इक्वल्स टू रेडियस। अब यहाँ पर, ठीक है, आपका फॉर्मूला है, इसका हम यूज करेंगे। G इक्वल्स टू 4π² L अपॉन T² है। ठीक है, G इक्वल्स टू
यहाँ वैल्यूज पुट करेंगे, जी की वैल्यू आ जाएगी 4 × 3.14 का स्क्वायर इंटू एल, कितना है आपका 1 मीटर, अपॉन टी का स्क्वायर यानी 7.3.9। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे जो आपका फॉर्मूला है इसका यूज करें, ठीक है। तो यहाँ पर आपकी जो है टी की वैल्यू आई थी 39.451, ठीक है। नेक्स्ट आपकी जो वैल्यू है डी की हमने ली थी, कितनी थी आपकी 15 mm, ठीक है, जो कि आपका आर क्या आया था 15/2 यानी 7.5 mm। नेक्स्ट आपके पास जो लेंथ थी एल वो थी 8, ठीक है। फॉर्मूला है जी बराबर 4π² एल बाय टी का स्क्वायर, 4 × 3.14 का स्क्वायर इंटू एल, कितना है आपका 1, टी का स्क्वायर 39.45 का, ठीक है। तो आप कैलकुलेट करेंगे, कैलकुलेट करके आपकी जी की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो आप उसे कैलकुलेट करेंगे, ठीक है बच्चों, आप इसे कैलकुलेट करेंगे तो ये आपका अप्रोक्सीमेटली जो है 9.75 मीटर पर सेकंड स्क्वायर के लगभग आपका आ जाए, जो कि आपका अप्रोक्सीमेट है 9.8, ठीक है। तो इसी तरीके से हम क्या करेंगे, फिर सिमुलेटर में जाएंगे, फिर से एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करेंगे, ठीक है। आप यहाँ पे टेबल में भी डायरेक्ट जो है वैल्यूज डाल के इसे कैलकुलेट करें, ठीक है। तो हम जो नेक्स्ट वैल्यू लेंगे वो आप टेबल में ही करें। नेक्स्ट फिर से हमारा जो है हम अर्थ लेंगे, ठीक है, स्फेरिकल शेप ले लेंगे, मटेरियल चेंज कर लेते हैं, कॉपर कर, थ्रेड भी हम कॉपर कर लेते हैं, ठीक है। पेंडुलम की स्ट्रिंग हम 1 मीटर की ही लेते हैं और डायमीटर भी हम 15 ले लेते हैं, ठीक है। शो प्रोटेक्टर पे जाएंगे, इसको यहाँ पे 45 डिग्री पे रखेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे छोड़ेंगे, स्टार्ट करेंगे, मटेरियल आपका कॉपर है, ट्विस्टेड कॉपर ले लेते हैं, ठीक है। बाकी सब आपका सेम रहेगा, प्रोजेक्टर शो हो जाएगा, सॉरी प्रोटेक्टर, और इसे आप क्या करेंगे यहाँ पे 45 डिग्री पे, स्टार्ट करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, तो ये आपका 20 पे हो गया है अप्रोक्स, 21 लगा लीजिए, ठीक है, 43.27। तो हम यहाँ पे ले लेते हैं, यहाँ पे आप 2.1 ले लेते हैं, अप्रोक्सीमेट 2.1,
ये तू ही ले लीजिए, ठीक है? आप यहाँ पे आपका टी यानी टाइम पीरियड, यहाँ पे आपका आएगा 43.43 point. तो आप देख सकते हैं 8.45 आ गया एक्सेलरेशन, ठीक है? तो थोड़ा सा आपका जो है कई बार एरर हो जाती है, तो इस वजह से आपका ऐसा आया है। नेक्स्ट हम ले लेते हैं, यहाँ पे हम आयरन ले लेते हैं, स्टील की स्ट्रिंग ले लेते हैं, बाकी सब सेम रखेंगे, ठीक है? शो प्रोटेक्टर से आप यहाँ पे छोड़ेंगे और इसे यहाँ पे ऑसिलेट करें, फिर स्टार्ट करें। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, ठीक है? तो आपको ये आई वैल्यू यहाँ पे आप नोट कर देंगे, यहाँ पे आपकी लेंथ जाएगी 1 मीटर आएगी। यहाँ पे आएगा आपका 41.893, आपका पे टाइम पीरियड आ जाएगा 2.09। आप देख सकते हैं 9.02 यानी अप्रोक्सीमेट आपका 9.8 के लगभग आसपास ही आपकी वैल्यू है, ठीक है? तो इसी तरीके से आपको इसे परफॉर्म, तो बच्चों आज हमने सिंपल पेंडुलम जो आपका एक्सपेरिमेंट है उसे कंप्लीट कर लिया है। आई होप आपको ये एक्सपेरिमेंट समझ में आया होगा। आपको इस एक्सपेरिमेंट को हर केस में यानी अलग अलग जो आपके मटेरियल है, अलग अलग शेप है, अलग अलग वायर है, उनके साथ आपको 5 से 6 बार रीडिंग लेनी है और आपको ये देखना है कि आपकी जी का मान क्या है, ठीक है? तो इस तरीके से आप इसे परफॉर्म करेंगे, ठीक है? और अगर आपको कोई भी डाउट होगा तो आप नेक्स्ट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो बच्चों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। तब तक के लिए थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे।